से आप राजनांदगांव बोरी छत्तीसगढ़ से। छत्तीसगढ़ से। इनको बहुत तगड़ा सर्वाइकल था जिसकी वजह से दोनों हाथों में सुनपन जलन, और इनको हमने एक एडजस्टमेंट दी। कितने साल से परेशान थे आप? 6 साल से करीब परेशान थे। कितने साल से परेशान? 3 महीने से। 3 महीने से, हाँ सॉरी वो दूसरा था परेशान। 3 महीने से परेशान थे। तो आपको कैसा लग रहा है? आपको ठीक लग रहा है अभी, बहुत अच्छा लग रहा है। एक ही सेटिंग दी है मैंने, एक ही सेटिंग का पहले रिजल्ट बता, पहली सेटिंग का मैंने वीडियो बनाई है। जब ये ठीक हो जाएंगे एक वीडियो हम और बनाएंगे इनकी। तो अच्छा लग रहा है? ठीक तो और लोगों से क्या कहेंगे? छत्तीसगढ़ से आना बेकार तो नहीं हुआ? नहीं हुआ। कोई हमने इंजेक्शन तो लगाया? नहीं। कोई दवा दर्द बंद कर दिया? नहीं, कुछ नहीं। ऐसा तो नहीं है? नहीं। ठीक है, तो आप हमारी वीडियो को ऐसे ही लाइक और शेयर करते रहिए ताकि जो लोग प्रॉब्लम है जल्दी फ़ायदा उठाएं और जल्दी आएँ।